सो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो गाइस, आज के ब्लॉग में हम मॉर्निंग तो अपनी अच्छी खासी वाली हो चुकी है, वो भी अपने 11 बजे। हाँ गाइस, 11 बजे आज मैं सो के उठा हूँ। और गाइस, आज के ब्लॉग में ना हम लोग बाइक को जाएंगे चेक कराने शोरूम पे। और गाइस, आज हम लोग के चाचा जी कल जो आने वाले थे वो नहीं आ पाए रात में, क्योंकि ट्रेन नहीं आई थी। तो आज वो आने वाले हैं, बस से आ चुके हैं, पूर्वांचल से उतर चुके हैं। अभी मैं थोड़ी देर में उनको रिसीव करने जाऊँगा। गाइस रात को वैसे बहुत ज़्यादा ठंडी लगने लगी। मैंने एसी बंद किया था, फिर भी थोड़ा सा, मैं ऊपर वाले फ्लोर पे हूँ तो थोड़ी ठंडी ज़्यादा लगने लगी। और मैं शर्ट इसलिए पहन लिया था क्योंकि यहाँ पे तो मैं कुछ लाया नहीं था। तो गाइस, अभी मैं जा रहा हूँ नहाने, और नहा के फिर आप लोगों को मिलता हूँ रेडी होके। सो बी रेडी फॉर दैट ब्लॉग गाइस। गाइस, हम लोग को भाई होटल छोड़ चुका है, और अभी हम लोग के चाचा जी आ चुके हैं स्टेशन के पास। तो वो जा रहे हैं उनको रिसीव करने के बाद फिर डिफरेंट होटल पे जाएंगे। कॉल तो आया उनका। किधर हैं देखें हमको। ठीक है यार। गाइस, वो हम लोगों को देख चुके हैं और बोल रहे हैं उस वाले लेन में आने के लिए। ये है गाइस निंजा की पावर। इतनी भीड़ में भी लोग आप लोगों को देख लेंगे। आप लोगों को नहीं, मुझे, आपको भी अगर आपके पास हो तो। मजाक से हटे गाइस, पर इसका एक डिफरेंट लुक है जो भीड़ में सबसे अलग करता है आपको। किधर चलेंगे पहले होटल चला जाए, 1-2 घंटे बाद निकला जाएगा वहाँ से। गाइस, ओवरऑल हम लोगों को मिल चुके हैं हमारे चाचा जी। आज उनको नहीं हुए थे पर मिल गए हैं। तो अभी कौन से होटल पे जाएंगे? शेल्टर पे चलते हैं क्या? उधर ही चल के रूम लेंगे या इधर ही ले लें? कहाँ से सही रहेगा? गाइस, इसके पीछे पीछे तो ज़्यादा दूर तक चलना होगा। अगर ये साइड ना दे तो काफ़ी लेट हो जाएगा। चलो, बाइक लेने का एक ही फ़ायदा है, किधर से भी निकल लो। अभी गाइस यहाँ से यू टर्न लेंगे। सो गाइस, बस कुछ मिनटों में अपना बाइक का जो शोरूम है आने वाला है। गाइस, बाइक को दिखवानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैंने आप लोगों को देखा था जब मैं आ रहा था लखनऊ वाले ब्लॉग में। लखनऊ तो अभी हूँ ही, बट आते हुए टाइम मैंने आप लोग देख लिया होगा पिछले ब्लॉग में। वहाँ पे ये जो साइड का गिर गया था, इसको लगवाना है। और ये जो टैंक है यहाँ पे देख लो गाइस,
पूरा अंदर चला गया है, इसको भी सही करवाना है। ये रहा अपना शोरूम गाइस, देख लो Z900 बिल्कुल आगे लगी हुई है और अपनी 300 भी। मुझे अगर सही किया जाए तो पेन में सब हो जाए, सही नहीं होगा कह रहे हैं, सही होगा तो पेन वेंट सब फट जाएगा। तो गाइस ओवरऑल हम लोगों का हो चुका है कंप्लीट, और गाइस बस ब्रेक लीवर चेंज कराने का टोटल बिल आया है 582 रुपये। और अभी जा रहे हैं पेमेंट करने, निकलने की तैयारी में। सो गाइस अपनी बाइक की जो मतलब चीज़ें बाकी थी वो ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट हो चुकी हैं। थैंक यू ब्रदर, मिलते हैं सेकंड सर्विस में। क्या रास्ता तो बिल्कुल भी सही नहीं है इधर। सो गाइस यहाँ से हम लोग निकल चुके हैं और मेरे ख्याल से 45 मिनट लगे यहाँ पे हम लोग को सब कुछ होकर कराने में। और मैंने बिल का फ़ोटो लिया है, मैं व्लॉग में डाल दूँगा उसको। 582 का बिल आया गाइस। सो गाइस बाइक के शोरूम से निकलने के बाद हम लोग ऑलमोस्ट अप टू 10 किलोमीटर दूर आ चुके हैं, और यहाँ से हम लोगों को अराउंड 12 किलोमीटर के आसपास जाना है। और जो लुल्लू मॉल है उसके बगल में हम लोगों को एक G20 कार शो वाला है, वहाँ पे जाके एक कार देखनी है अपने लिए।
अभी लेना तो नहीं है ऑलमोस्ट, पर जाके देखेंगे, हो सकता है कि शायद बेटर क्वालिटी में हो तो ले भी लें, क्योंकि अपनी पुरानी वाली जो सेंटाफी है वो गाइस सेल हो चुकी है। डिफरेंट हो गया गाइस। अभी यहाँ पे देखो पूरा रोड क्लियर है, सब कुछ एकदम ओके नॉर्मल। जस्ट यहाँ से मेरे ख्याल से देखो आगे 10 मीटर या 20 मीटर होगा, देखो बारिश कितनी तगड़ी वाली हुई है इधर। अभी यहाँ से मैं यू टर्न लेके पीछे गया था, अभी जाने लायक हुआ है धीरे धीरे थोड़ा सा, पर अभी भी बारिश हल्की हल्की सी हो रही है। रुक जाएं क्या अभी? तेज हो रहा है अभी। क्या किया जाए? देख लो गाइस, आगे से थोड़ा थोड़ा भीग चुका हूँ, थोड़ा थोड़ा क्या मेरे ख्याल से 70 to 80% भीग चुका हूँ। बहुत तगड़ी वाली बारिश इस साइड पे हो रही है, पीछे बिल्कुल एक बूंद नहीं गिर रहा। सो गाइस इधर बारिश बिल्कुल भी नहीं हुई है। और एक चीज़ आप लोगों को दिखा देता हूँ, वो देखो आगे सामने अपना क्रिकेट स्टेडियम। जी हाँ, ये है अपना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ वाला। आगे अपना पूर्वांचल है, और वहाँ से हम लोग आते टाइम आगे से उतर के उस साइड से गए हुए थे। देख लो गाइस, अभी कितना दूर है यहाँ से? कितना दूर है अभी यहाँ से गाइस? 3 किलोमीटर और। सो गाइस टारगेट अपना ज़्यादा दूर नहीं है, बस आ चुके हैं ऑलमोस्ट 250 मीटर आगे से टर्न लेना है। और एक बात की खुशी है गाइस, क्योंकि इस साइड में ना जहाँ पे हम लोग कार देखने आए हुए हैं वहाँ पे लुलु मॉल है। किधर से देखो गाइस, लुलु मॉल का बैनर भी लगा हुआ है स्ट्रेट। सो गाइस देख लो आगे लुलु मॉल का बोर्ड लगा हुआ है। सो एक्साइटेड गाइस, देख लो ये देखो लुलु मॉल। हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। क्या बोलते हो चचा, पहले कार देखें या मॉल? पहले कार देखें या मॉल? पहले कार देखेंगे। किधर है कार वाला? किधर कार वाला किधर है? कितना यहाँ से डिस्टेंस है? डिस्टेंस कितना है? देख रहे हो भाई, बहुत बड़ा है। यहाँ तक इसका मतलब एंड है या फिर स्टार्टिंग भी हो सकता है ये। यहाँ इधर सो गाइस यहाँ पे बाइक को कर देते हैं पार्क।
और तब तक कार देख लेते हैं। देख लो गाइस, पूरी कार लगी हुई है यहाँ पे बस। कार्स के लिए बहुत बड़ा मार्केट है ये। देख लो गाइस, बस कार ही कार है यहाँ पे। यहाँ पे गाइस ऑलमोस्ट बस कार दिख रही है, जहाँ तक देखो वहाँ पे बस कार दिख रही है। देख लो पूरा आने के बाद 10 मिनट तक हम लोगों को बैठाया गया है। उसके बाद हम लोगों को कार दिखाने ले आए हैं। देखो वो आगे जा रहे हैं सामने, और एक लेके आए हैं।